जिन भी लोगों को खांसी की प्रॉब्लम है और काफ़ी टाइम से परेशान है और छाती में बलगम जमा हुआ है और सांस की नलियों में सूजन आ गई है, तो उनके लिए बहुत बेहतरीन नुस्खा है। आपको क्या करना है, 1 चम्मच हमें लेना है अदरक का जूस शहद में मिलाकर सुबह में, और शाम को खाना खाने के आधा घंटा बाद 1 चम्मच जूस शहद में मिलाकर लेना है। छोटी मक्खी का शहद होना चाहिए। और दूसरा क्या हमें करना है, हमें अनार के छिलके का पाउडर बना लेना है। सुबह खाली पेट आपको आधा चम्मच शहद में मिला के लेना है और शाम को खाना खाने के आधा घंटा बाद। और दिन में 1-2 बार हमें 2 रत्ती फिटकरी मुंह में डाल के चूसनी है। कितनी भी पुरानी खांसी और कितना ही पुराना बलगम हो और कैसी भी छाती से आवाज़ आ रही हो, 10 से 15 दिन में बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी खांसी भी।